आज मैंने अपने लंच पे बनाया है बिल्कुल सुकून वाला खाना। बिल्कुल देसी स्टाइल में, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी। इतनी गर्मियों में ना, आप जितना सिंपल खाओ उतना अच्छा होता है अपने हेल्थ के लिए और अपने डाइजेशन के लिए। तो मैं आप लोगों के लिए लेकर आ गई हूँ घर का सिंपल और इजी रेसिपी, आलू और लौकी की सब्ज़ी। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो मैंने कढ़ाई लिया है, कढ़ाई में बिल्कुल 2 चम्मच मैंने यहाँ पे ऑयल लिया है। ऑयल को थोड़ा गर्म होने देंगे, साथ में थोड़ा सा यहाँ पे राई डालेंगे, थोड़ा सा जीरा डालेंगे और यहाँ पे 4 से 5 लहसुन की कली डालेंगे। बस अब इसको हल्का सा ब्राउन होने तक आप इसको भूनेंगे। जैसे ये हल्का सा चटक जाए, हल्का सा ब्राउन हो जाए, उसके बाद मैं अपने ना कटे हुए प्याज को यहाँ पे ऐड करूँगी। प्याज मैंने यहाँ पे एक प्याज लिया है, छोटी वाली लिया है, उसको फाइनली चॉप कर लिया। ये लंबे लंबे पीसेस में आप कट कर सकते हैं, जैसा भी आपको अच्छा लगे। बस प्याज को भी हल्का सा भूनने के लिए देना है। उसमें हल्का जब ट्रांसपेरेंट हो जाए या हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाए, तब तक आप इसे भूनिएगा। तो अब इस स्टेज पे ना मैं थोड़ा सा ना यहाँ पे हल्दी भी ऐड करूँगी। उससे क्या होता है ना, हल्दी को इस टाइम पे ऐड करने से ना हल्दी का जो कच्चापन होता है वो निकल जाता है और हल्दी में जो कच्चा सा टेस्ट आता है ना, वो अच्छी तरीके से पक जाता है। उसके बाद सब कुछ होने के बाद मैं यहाँ पे ऐड करूँगी अपने लौकी और आलू को। लौकी मैंने एक लौकी लिया है और आलू भी मैंने एक ही लिया है। और इसको मैंने अच्छे से काट के अच्छे से वॉश कर लिया है 2 से 3 बार। आप इसको कोई भी शेप में कट कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। उसके बाद मैंने यहाँ पे अच्छे से मिक्स करने के बाद अच्छे से आप चला लीजिएगा। बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं बताऊँगी, आप इसको खाओगे आपके डाइजेशन के लिए इतना ज़्यादा हेल्पफुल होगा और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी सब्ज़ी को खाने में। क्योंकि गर्मियों में ना इतना ज़्यादा मसाला जब खाते हैं ना, सबसे जल्दी हमारा टमी अपसेट होता है। तो बस कुछ नहीं करना है, अब सब्ज़ी को डालना है और उसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और ढक कर उसको 5 मिनट के लिए आप पकाएंगे। तो देखिएगा आप थोड़ा थोड़ा ना इस लौकी से हल्का वाटर रिलीज़ होगा और इसी वाटर से ना आपका ये लौकी ना धीरे धीरे पकना स्टार्ट होगा। तो बस जब थोड़ा सा हमारा लौकी आधा पक जाए ना, उस स्टेज पे मैं यहाँ पे ना एक छोटे टमाटर कटे हुए यहाँ पे ऐड करूँगी और टमाटर को भी अच्छे से हम ढककर पकाएंगे, जिससे क्या होगा, टमाटर हमारा अच्छे से गलेगा, वाटर रिलीज़ होगा। और ये जो सब्ज़ी होती है ना, इसमें कोई मसाला नहीं डलता। आप देखिए जैसे जैसे हमारा टमाटर गला ना, हमारा सब्ज़ी देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से पक गया है। हार्डली 10 to 15 मिनट्स लगते हैं। अगर हमारा लौकी छोटे साइज़ का होना तो बहुत जल्दी पक जाता है। और लास्ट में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा टेस्ट के लिए ना बिल्कुल 1/2 चम्मच यहाँ पे गरम मसाला ऐड किया है। तो बस हमारा ये सब्ज़ी बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही सिंपल है, बहुत इजी रेसिपी और क्विक रेसिपी है। और गार्निशिंग के लिए आप यहाँ पे धनिया पत्ती ऐड कर दीजिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। फटाफट से आप धनिया पत्ती ऐड करके अच्छे से इसको चला लीजिएगा और इसको गर्मा गर्म दाल और चावल के साथ इसको सर्व करिएगा। बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल सुकून आ जाता है इस गर्मी में एकदम सिंपल सा खाना खा के। क्योंकि बहुत कभी कभी जब हम टेस्टी खाना बनाते हैं तो उसमें काफ़ी मसाले हम ऐड करते हैं टेस्ट बनाने के लिए, लेकिन इस सब्ज़ी में कोई मसाला नहीं है, बहुत ज़्यादा हेल्थ के लिए बेनिफिट है। तो इस रेसिपी को आप अपने घर पे ना ज़रूर ट्राई करिएगा। और मैं तो हमेशा प्रेफर करती हूँ गर्मियों में जितना ज़्यादा लौकी की सब्ज़ी खाओ उतना ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो अपने घर पे आप छोटे को, बड़ों को, बुज़ुर्ग को, आप सबको खिला सकते हो। बहुत ही डाइजेशन के लिए अच्छा है। तो आई होप आप लोगों को आज की ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा, मुझे खूब सारा प्यार दीजिएगा, मेरे चैनल को सपोर्ट करिएगा। तो चलिए, मैं तो इंजॉय करने वाली हूँ अपने ये गर्मा गर्म दाल चावल और सब्ज़ी, बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप भी इस रेसिपी को दोपहर में या फिर नाइट में रोटी के साथ बना के खा सकते हैं। तो चलिए, मिलती हूँ कल एक न्यू रेसिपी के साथ और आप भी इंजॉय करिए, मैं भी इंजॉय करूँगी। हैव अ नाइस डे।